ये कुछ टिकटॉकर नौजवान अपनी पेश कर रहे हैं ZCU को। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, की हाल है? ठीक ठाक हो जी? तो ख़वातीन हज़रात, दो ट्रेनों का क्रॉस रेंज हो गई जिथे सामने आती पई आ 17 को मिलत एक्सप्रैस तो इत्थे रुकेगी। ड्राईपोर्ट के आउटर से खड़ी है जी 112 टाउन। बदर एक्सप्रैस से मोटरसाइकिल वाला यकीन कर दे मैं उत्ते जाने की कुछ ज़्यादा ही जल्दी सी, शुक्र है दिमाग सैट हो गया। HBO 20 है जी, 8039 होना शायद, या PHA है जी, PHA 20 83 वाली पावर। रश तो बहुत लग रहा मिलत। मुझे बदर एक्सप्रेस क्रॉस करे जी मिलत एक्सप्रेस में। ये कुछ टिकटॉकर नौजवान अपनी पेश कर रहे हैं ZCU को, और ये इसको कुछ ज़्यादा ही पेश करने का शौक़ है। बेटा पीस हो जाएंगे आपके। ZCU 30 जी।